साल 2011 से म्यूजिक करियर की शुरुआत करने वाले एडी नागर आज के यूथ एंड म्यूजिक को पसंद करने वालों के बीच एक जाना माना नाम है। सिर्फ अपने खुद के दम पर इस मुकाम तक पहुंचने वाले एडी नागर की मेहनत ही है जिसके कारण वह आज इस मुकाम तक पहुंच पाए हैं। एडी अपने गाने खुद ही लिखते और कंपोज करते हैं। दिल्ली के एनसीआर रीजन में गाजियाबाद में जन्मे एक गुजर फैमिली से ताल्लुक रखने वाले एडी नागर का पूरा नाम आदित्य नागर है। एडी बचपन से ही सिंगर बनने के बारे में सोचते आए थे। एडी को गाना सुनना बहुत पसंद था। वह अपने फेवरेट सिंगरों के द्वारा बनाए गए गानों को सुनते और उनके साथ साथ गाने की भी कोशिश करते। अपने शुरुआती दिनों में वह अपने खुद के यूट्यूब चैनल पर अपने खुद के गाने लिखकर, गाकर, कंपोज करके एंड अपने दोस्तों की मदद से रिकॉर्ड करके डालते थे। उनके कुछ शुरुआती गाने जैसे मैडम धोखेबाज, ब्लैक इंडिया, बेस आई थे, लेकिन वो ज्यादा लोगों तक नहीं पहुंच पाए। लेकिन वह कभी मेहनत करने से पीछे नहीं हटे। कहते हैं ना, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ऐसा ही कुछ एडी नागर के साथ हुआ। उन्हें अपनी पहली रिकॉग्निशन सॉन्ग स्नो वाइट से मिली, जो साल 2016 में लोकदन पंजाबी म्यूजिक के द्वारा रिलीज करा गया। एडी अगर अपने करियर में सक्सेस ना मिलने के कारण अगर जल्दी निराश हो जाते, तो वह अपनी पहचान यूथ और म्यूजिक को चाहने वालों के बीच कभी भी नहीं बना पाते। अपनी मेहनत को जारी रखते हुए एडी ने कई दमदार गाने अपनी ऑडियंस को दिए, जैसे ब्लैक एंड व्हाइट, अच्छी लगती हो एंड डू और डाई, जिसके बाद साल 2019 के गाने इश्क का राजा से उन्हें वह पहचान मिली जिसकी साख वह शुरू से ही प्राप्त करना चाहते थे। लोकदन लेवल के द्वारा रिलीज हुआ सॉन्ग इश्क का राजा के 300 मिलियन से भी ज्यादा व्यूज हो चुके हैं। एडी आज के यूथ एंड म्यूजिक को सुनने की चाह रखने वालों के बीच एक जाना माना नाम है। कभी मेहनत से पीछे ना हटकर अक्रीम मोर्चे पर आगे आकर सॉन्ग्स तैयार कर मेहनत करके अपनी पहचान बनाने में एडी नागर का कोई जवाब नहीं है। सिर्फ अपनी मेहनत के दम पर हम वह सब भी हासिल कर सकते हैं जिसकी इच्छा हम सब रखते हैं। मेहनत से ना भागकर अपने आप पर काम करके और लगातार करने की आदत हमें एडी से सीखनी चाहिए और अपने जीवन में जरूर लानी चाहिए। दैट्स ऑल इन दिस वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा।